अस्सलामुअलैकुम और डेली ट्यूटर देखने का शुक्रिया। मेरा नाम यासीन है एंड दिस इज़ Vivo Y91C अनबॉक्सिंग वीडियो। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लें और साथ ही नोटिफिकेशन बेल पर भी क्लिक कर दें ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सके। हमारी आज की वीडियो के स्पॉन्सर्स हैं रिंगमी, जहाँ से आप अपने मनपसंद बॉक्स पैक और यूज्ड फ़ोन एक अच्छे प्राइस पॉइंट पर ख़रीद सकते हैं। और अगर आप ये फ़ोन ख़रीदने में इंटरेस्टेड हों तो लिंक्स डिस्क्रिप्शन में है। Vivo Y91C 20 फरवरी 2019 को ऑफिशियली लॉन्च हो चुका है। Vivo Y91C एक वेरिएंट में अवेलेबल है, 2GB रैम और 32GB स्टोरेज, जिसकी रिटेल प्राइस 19,000 रुपये है। हमें अक्सर 2GB रैम के साथ 16GB की स्टोरेज देखने को मिलती है, लेकिन यहाँ पर 32GB की स्टोरेज ऐड की गई है, जो कि एक प्लस पॉइंट है। ये फ़ोन पाकिस्तान में 3 कलर्स में अवेलेबल है, ओशन ब्लू, फ्यूजन ब्लैक और सनसेट रेड। और हमारे आज का वेरिएंट ओशन ब्लू कलर वाला है। तो आप फ़ोन को अनबॉक्स करके देखते हैं, मुलाहिजा फरमाइएगा। बॉक्स में सबसे ऊपर ये यूज़र मैनुअल पड़ा हुआ है, जो कि पर्सनली मैंने तो आज तक कभी यूज़ नहीं किया। और इसके साथ साथ है एक सिलिकॉन प्रोटेक्टिव केस। एंड फाइनली ये है Vivo Y91C। फ़ोन को स्टार्ट करने से पहले बॉक्स में मौजूद बाकी चीज़ें देख लेते हैं। एक सिम इजेक्टर टूल है और एक 1 एम्प का चार्जर है, जो कि साइज़ के लिहाज से लगता नहीं है कि 1 एम्प का है, उससे ज़्यादा बड़ा लगता है। साथ में एक माइक्रो USB केबल है और हैंड्स फ्री सेट नहीं है। तो चलिए फाइनली फ़ोन को सेटअप करके देख लेते हैं। उर्दू में ये खुशामदीद देखकर एक अपनापन सा फील होता है, क्योंकि मुझे ज़्यादातर फ़ोन्स में वेलकम देखने को मिलता है, इसलिए कहा। बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो मुझे पसंद आई। फ्रंट पे ये ग्लास देखने को मिलता है, जिस पर एक प्री अप्लाइड स्क्रीन प्रोटेक्टर लगा हुआ है और ऊपर है एक नॉच। बैक की बात करें तो बैक तो दिल को छू जाने वाली फीलिंग देता है। फ्रंट और बैक दोनों ही लुक वाइज बहुत ही अमेजिंग है। Vivo Y91C में एक HD+ IPS LCD पैनल लगा हुआ है, जिसकी रेजोल्यूशन है 720x1520 और पिक्सल डेंसिटी है 270 ppi। मजीद स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो फ़ोन में Helio P22 का ऑक्टा कोर प्रोसेसर लगा हुआ है और फ़ोन में 2GB और 32GB की स्टोरेज है। एक्सपेंडेबिलिटी पे आए तो फ़ोन में ड्यूल सिम सपोर्ट है और ड्यूल सिम होने के साथ साथ आप 256GB का एक्सटर्नल कार्ड भी लगा सकते हैं। कैमरा की बात करें तो सामने है ये 5 मेगापिक्सल वाला सेल्फी शूटर, जबकि बैक पर है एक 13 मेगापिक्सल का f2.4 के अपर्चर वाला डेप्थ सेंसर और इसके साथ आपको दिया गया है एक LED फ्लैश। आखिर में बात करेंगे बैटरी की। बैटरी की बात करें तो Vivo Y91C में LiPo की नॉन रिमूवेबल 4030 mAh की लॉन्ग बैटरी लगी हुई है और मैं ये भी बता दूं कि इसमें कोई फास्ट चार्जिंग नहीं है। Vivo Y91C 19,000 की प्राइस रेंज में कैसा फ़ोन है, आपके लिए है या नहीं, ये हम आपको बताएंगे इसके फुल रिव्यू में। अगर आप इसका फुल रिव्यू देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक कर दीजिए ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड हो आपको पता चल जाए। तो बस यही थी हमारी एक छोटी सी अपडेट। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।